अबे दोस्तों देखो ये क्या भाई, ये हमारे टॉय यहाँ पे उल्टे सीधे क्यों पड़े हैं, चल क्यों नहीं रहे हैं। तो पता नहीं इनको क्या हो गया है, शायद इनमें कुछ खराबी आ गई है, इसके वजह से नहीं चल रहे हैं हमारे टॉय। तो ये देखो ये सब के सब उल्टे सीधे पड़े हैं। तो यहाँ पे खड़ा हो जाओ तुम, ये तुम यहाँ खड़े हो। ओ वाह देखो कैसे चल रहा है ये, तो तुम यहाँ खड़े हो जाओ। वाह नाइस, देखो ये कितने अब कितने अच्छे लग रहे हो ना तुम। हाँ अभी तुम उल्टे सीधे पड़े थे तो कितने बेकार लग रहे थे, अब एक नंबर के लग रहे हो। वाह नाइस। तो दोस्तों अब अपने हेलीकॉप्टर को निकालते हैं यहाँ से, चलाएंगे थोड़ा थोड़ा तेज तेज से। चलो देखो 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 देखो। वाह ओ भाई ये क्या, ओ वाह दोस्तों जेसीबी और कार, ये जेसीबी और कार यहाँ पे ये कैसे लेटे पड़े हैं, नहीं नहीं बैठे पड़े हैं, एक के एक ऊपर चढ़ चुके हैं ये। अबे तो इनको हो क्या गया, तो ये देखो ये भिड़ गए थे, इनमें एक्सीडेंट हो गया था, इसकी वजह से भिड़ गए थे। तो हम इनको उठाते हैं, जल्दी से निकालते हैं। तो देखो ये हमने निकाली अपनी कार। वाह नाइस दोस्तों। तो देखो ये हमारी जेसीबी, जेसीबी को पीछे कर लो थोड़ा सा। तो देखो जेसीबी को हमने पीछे कर लिया है, ये दोनों भिड़ गए थे। तो देखो इसकी वजह से इन दोनों की बहुत नुकसान हो चुका है। देखो ये भी ऊपर को नहीं उठ रहा है, तो देखो ये टूट चुका है इसका पूरा। हाँ तो फटाफट वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। जो चैनल को सब्सक्राइब करेगा उसके लिए कल ही ऐसी ही वीडियो देखने को मिलेगी। जल्दी से सब्सक्राइब करो चैनल के लिए, तो और कल के लिए। तो देखो ये हमारी कार, बढ़ाते हैं हम कार को आगे को। डिंग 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 डिंग। ओ ये क्या है, ओ दोस्तों ओ यार ये तो ढेर लगा पड़ा है। तो ये देखो ये कितना भयंकर तरीके से ये क्या पड़ा है। वो यार ट्रैक्टर एरोप्लेन, और नीचे ट्रैक्टर देखो कैसे टूट चुका है नीचे वाला ट्रैक्टर। तो ये तो ऐसा लग रहा है ये सब की सब खराब हो चुके हैं हमारे टॉय। तो उठा के एक बार चेक कर लेते हैं। तो देखो ये है हमारा ट्रैक्टर, अभी ट्रैक्टर तो सही है, ट्रैक्टर का कुछ भी नहीं बिगड़ा है। तो देखो ये है एरोप्लेन, तो एरोप्लेन भी ओ वाह। तो दोस्तों वो एरोप्लेन भी ठीक है। तो हम ट्रैक्टर को थोड़ा सा आगे को बढ़ा के देखते हैं। चलो चलो अभी ट्रैक्टर सही चल रहा है, बिल्कुल ट्रैक्टर तो हमारा कुछ भी नहीं बिगड़ा है, ट्रैक्टर ठीक।